नमस्ते दोस्तों, मैं आशीष मौर्य। दोस्तों, यह बोलेरो M2DI CR है। इसका इंजन ऑयल चेंज करना है और ऑयल फ़िल्टर, डीजल फ़िल्टर, एयर फ़िल्टर को भी चेंज करना है। तो मैं आपको दिखाऊंगा कैसे फुल इंजन ऑयल सर्विस होता है। दोस्तों, यहाँ पर ऑयल फ़िल्टर लगा है और यहाँ चेम्बर बोल्ट लगा है। इसे 22 नंबर सॉकेट से ओपन करते हैं। ऑयल फ़िल्टर को इस टूल्स की मदद से ओपन कर देंगे। इस तरह से ऑयल फ़िल्टर ओपन हो जाएगा। इसके एयर फ़िल्टर को 13 नंबर टी रिंग से खोल देते हैं और यहाँ पर इस क्लिप को लूज कर देंगे। इसे इस तरह से इसके लॉक को निकाल देंगे। इसमें 3 लॉक लगे होते हैं। इधर भी एक है। और इस तरह से एयर फ़िल्टर बाहर निकल जाएगा। एयर फ़िल्टर अभी ठीक है। इसे हवा मार देते हैं। इस तरह से एयर फ़िल्टर साफ़ हो जाएगा। एयर फ़िल्टर को लगा देते हैं। इस तरह से एयर फ़िल्टर लग जाएगा। ये इसका रबड़ है, इसे भी लगा देते हैं। ये हिस्सा नीचे की तरफ रहेगा और ये जो घाट बना है ऊपर की तरफ रहेगा। इस गैप में घाट फंसता है। इसे इस तरह से लगाएंगे। इसके ब्रैकेट को इस तरह से लगा देते हैं। ये रबड़ इसके नीचे रहेगा और इस वायर को भी उसी बोल्ट में लगाएंगे और इसे अच्छे से टाइट कर देते हैं। और अब इसके क्लिप को अच्छे से बैठा देंगे इस तरह से। और इस क्लिप को भी टाइट कर देते हैं और इस तरह से एयर फ़िल्टर पूरा कंप्लीट हो गया। यहाँ पर इसका डीजल फ़िल्टर लगा है। इसमें 4 स्टार एलएनकी बोल्ट लगा है। इसे ओपन करेंगे। इस स्टार एलएनकी से इसे ओपन कर लेते हैं। इस तरह से ओपन करेंगे।
दोस्तों एक बोल्ट बहुत टाइट है, यह एलन की स्लिप कर रहा है। इसे थोड़ा चोट मारकर देखते हैं। दोस्तों इसे ज़बरदस्ती नहीं करना है, नहीं तो ये बॉडी डैमेज होने पर डीजल लीकेज करेगा। यह अब भी नहीं खुला, स्लिप कर जा रहा है। ये खुल नहीं रहा तो इसके पूरे डीजल फिल्टर बॉडी को बाहर निकालेंगे। यहाँ से डीजल फिल्टर पाइप को निकालेंगे। इस पाइप के बटन को इस तरह से दबाने पर यह पाइप निकल जाएगा। यह इस तरह से निकल जाएगा। इसी तरह से इसके दूसरे पाइप को भी निकालते हैं। थोड़ा अंदर दबाने के बाद बटन को दबाने पर इस तरह से निकल जाएगा। यहाँ से इसके सेंसर कपलर को इस तरह से अलग कर देते हैं। और इस तरह से डीजल फिल्टर बॉडी बाहर आ जाएगा। पहले इसके डीजल फिल्टर को निकाल देंगे और इसके सेंसर को ओपन कर देंगे। और इस तरह से बोल्ट को जोड़ देंगे। और इस तरह से आसानी से बोल्ट ओपन हो जाएगा। और इस तरह से डीजल फिल्टर ओपन हो जाएगा। यह डीजल फिल्टर बहुत ही ख़राब हो गया है, इसे चेंज करेंगे। इसको अच्छे से धुल देते हैं। धुलाई करने के बाद इसे फिट करेंगे। ये इसका डीजल फ़िल्टर है, डॉल्फी टीवीएस है। ये जेन्युइन डीजल फ़िल्टर है। ये इसका ऑयल फ़िल्टर है, महिंद्रा का जेन्युइन फ़िल्टर है। ये डीजल फ़िल्टर कंपनी से लग कर आता है। ये यहाँ पर डॉल्फी टीवीएस लिखा हुआ है। इसी डीजल फिल्टर को लगाएंगे। ये इस तरह से लगेगा। इसके ओरिंग को भी चेंज कर देते हैं। और इस तरह से करने से ये अच्छे से बैठ जाएगा। इसमें थोड़ा ऑयल लगाने के बाद इसे लगा देते हैं। इस तरह से ये लग जाएगा।
और इसके पेच को भी लगा लेते हैं। ये 10 नंबर का बोल्ट है, यहाँ पर ये लग जाएगा। इसके सेंसर को साफ़ कर देते हैं। इस तरह से ये क्लीन हो गया। और यहाँ पर डीजल फिल्टर में इसे टाइट कर देंगे। अब इसे इस तरह से फिटिंग कर देंगे। इसके 10 नंबर बोल्ट को टाइट कर देंगे। ये जो तीर का निशान है इस साइड का है और इधर इस साइड का है। ये पाइप यहाँ पर लगेगा। इसमें पाइप उल्टा नहीं लगेगा, जो पाइप जिसमें लगा है उसी में लगेगा। ये इसका पाइप है मोटा वाला और ये पतला पाइप है। पतले पाइप को लगा लेने के बाद इस मोटे पाइप को निकाल दिया हूँ। यहाँ से एयर निकालेंगे, चाबी को ऑन करेंगे और यहाँ से डीजल आने लगेगा, तब इसे लगा देंगे। चाबी को केवल ऑन करने पर इसका डीजल आ जाएगा। ये डीजल आ गया। इस तरह से इसको लगा देंगे। इसके ऑयल फिल्टर को लगा लेते हैं। ये यहाँ पर ऑयल फिल्टर इस तरह से लग जाएगा। इसे अच्छे से टाइट कर लेंगे। अब इसके चेंबर के ऑयल बोल्ट को टाइट कर देते हैं। इसमें ये वेल्वेक्स कंपनी का ऑयल है, क्रूज़ प्लस 15W40। इसी को डालेंगे। ये 7 लीटर की बाल्टी है, इसमें 7 लीटर पूरे पड़ जाएंगे। ये यहाँ से इसको इंजन में डालेंगे। दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दें। ये पूरा ऑयल पड़ गया। इसके गेज को नाप लेते हैं। ये यहाँ पर गेज दूसरे निशान से बेसी बता रहा है। स्टार्ट करने पर ये लेवल में हो जाएगा। अब इसे स्टार्ट करके चेक करते हैं।